यार ये देखिए कैसा लगा। हे व्हाट्सअप गाइस, आज हम लोग आ गया है जिसको का फास्ट फूड खाने के लिए। और हम लोग पिकनिक पर गया था, पर पिकनिक का ब्लॉग भी है, मैं ज़रूर डालूंगी। तो आफ्टर पिकनिक में हम लोग का ट्रेन लेट था, इसलिए हम लोग ने आ गया ये फास्ट फूड खाने के लिए। बहुत अच्छा है, देखिए आप गाइस, आप लोग देख सकते हैं ये लोग पकौड़ा बना रहा है और बहुत सारा चीज़ है इधर में खाने के लिए गाइस। यार ये देखिए खा गाइस, ये बहुत स्वादिष्ट है और वीडियो स्किप मत करना। अब हम लोग जाने वाला है मोमो खाने के लिए। तो मोमो तो सबका फेवरेट है, ये तो हम लोग को पता है। सो देखिए गाइस, इधर में बहुत सारा चीज़ है खाने के लिए, पर हम लोग तो ये व्लॉगिंग के लिए असल में नहीं आया था, पिकनिक के लिए आया था। इसलिए हम लोग पिकनिक तो ख़त्म हो गया, तो उधर में पैसा वैसा किया, तो हम लोग खाली मोमो खाएगा इधर अच्छा में। सेफ लोग है इधर में। ये तंदूरी है, सिनर के साथ खाने आए हैं हम। आई थिंक ये फ्रेंच फ्राई बना रहा है। फ्राई राइस इधर में बहुत सारा खाना है, पर हम लोग का पास इतना बजट नहीं है। आज ऑलरेडी हम लोग ने ख़त्म करके आया है, इसलिए ओके। हम लोग अभी मोमो खा रहे हैं। हाँ डिपो में बैठ के, क्योंकि कुछ काम धंधा नहीं है। 7 बजे ट्रेन है और बहुत सारा टाइम बचा हुआ है। ठीक है, तो खा के हमको तो बैठ रहे। तो गाइस, मैं अभी ट्राई करूँगी ये चटनी के साथ। कैसा लगा? अच्छा लगा। हमको तो बहुत अच्छा लगा, पर मेरा सिंगर को इतना अच्छा नहीं लगा, वो वेज ज़्यादा खाते हैं, इसलिए हमें चिकन मोमो है ये। तो हमको चटनी भी अच्छा लगा, मोमो भी अच्छा लगा। तो आप लोग भी आने टाइम में एकदम थोड़ा मार्केट घूमेगा। स्टेशन का सामने में थोड़ा जाकर ये फास्ट फूड आप लोग को मिल जाएगा, शाम में शुरू हो जाता है। So thank you so much for watching my video, और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। बाय बाय।